ये मासूम कुत्ता अपने दोस्त और मालिक को लेकर घर से जा रहा था और ये सब बर्फ के तूफान में फंस जाते हैं। अब ये आदमी सारे कुत्तों को तेजी से भागने को बोलता है और ये कुत्ते पूरी जी जान लगा के भागते रहते हैं। वो उनके सामने आने वाले सारे मुश्किलों को पार करके किनारे के पास पहुंच ही जाते हैं, लेकिन किनारे पे चढ़ने का रास्ता ही टूट जाता है। अब ये आदमी इस जाबाज कुत्ते को किनारे पे फेंक देता है और उसे बर्फ के साथ सबको खींचने को बोलता है। फिर ये कुत्ता पूरी ताकत लगा के सबको खींचते रहता है। वो बार बार फिसलता है लेकिन वो कोशिश करना नहीं छोड़ता है। वो आखिरकार अपने दोस्तों को किनारे तक खींच लेता है, लेकिन उसका मालिक रह जाता है और बाद में उसका मालिक भी छलांग मार के किनारे पे आ जाता है और इस तरह यह मासूम कुत्ता अपने मालिक और अपने सारे दोस्तों का जान बचा लेता है।